इतना नीचे अट बनया सी, वो सामने अट पे है थल्ले पूरा थल्ले पता नहीं सोलिंग वगैरह हुई सी, उस पर असफाल्ट का काम शुरू होया या नहीं होया। इस तो अलावा जी एक पुल भी बनया सी, उपरों होया जी सारा कुछ। देखो अल्लाह जाना अट बने सी या दीवार सी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं अमर, आप अपना यूट्यूब चैनल अमर वकास ऑफिशियल तकन है गए हो। उम्मीद करना सारे भैन भरा ठीक ठाक हो। सो अल्लाह के मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला संग ढेर खुशी नसीब फरमान, अल्लाह ताला संग दुआ जाना कामयाबियाँ अता फरमान। अल्हम्दुलिल्लाह जी, एक और खूबसूरत जी वीडियो लैके सारे भैन भरावां दी खिदमत विच हाज़र हाँ। जैसा कि थंबनेल और टाइटल तक तुम पता चल गया उसी का आज ने मेरी वीडियो किस टॉपिक ने रिलेटेड है और अल्हम्दुलिल्लाह जी अगे चल कर संगी किस एरिए ना विजिट करवा सा। इस टाइम जी मैं मौजूद हाँ एक बहुत ही खूबसूरत जो व्यू पॉइंट तुम नज़र आना पे मेरी बैक साइड है। ये जरा एरिया है जी ये कसगुम्मे में आना है और अज अल्हम्दुलिल्लाह जी जी वीडियो है ये भी कसगुम्मे ने रिलेटेड ही है, क्योंकि मुदस्सर राजा साहब फरमाइश की थी काफ़ी दिन पहला उन्हें कहा कि एक कसगुम्मे नहीं रोड ने हवाले नाल वीडियो बनाओ के शेयर करो कि जी रोड जानी है कसगुम्मे तो काकड़ा टाउन वाले रास्ता है। एक तो उस रोड ना उस एरिए नाल असने कुछ यादां पुरानियां और नाले रोड ने हवाले नाल कोई अपडेट शेयर करो कि थोड़ा नहीं सोलिंग वगैरह हुई सी, उस पर असफाल्ट का काम शुरू होया या नहीं होया। इस तो अलावा जी एक पुल भी बनया सी जरा तुसां नाल मैं वीडियो शेयर भी करना रहा, वक्त नाल तुसां नाल मैं अपडेट भी शेयर करना रहा। अज चलांगे उस एरिए भी उधर भी तकांगे कि रोड ना कम जरा उस एरिए भी शुरू होया है या अजे तक बंद है। इंशाल्लाह जो कुछ असी अज ने वीडियो सारे भैन भरावां नाल शेयर कर सा और इस तो अलावा कुछ मुख्तलिफ कसगुम्मे ने ग्रावां ने कुछ एरिया ने तुसां नाल खूबसूरत जे क्लिप भी शेयर कर सा। तो आज ने वीडियो तुम उम्मीद कर पसंद आपसी आज ने वीडियो मज़ेदार होगी, लाजमी तक के स्किप ना करे। अगर अज तक चैनल की सबसक्राइब नहीं किया लाजमी सबसक्राइब कर छड़े, ना जो बेल आइकन है वह भी प्रेस कर छड़े। और उस तो अलावा जिन्हें भैन भरावां ऑलरेडी मेरे चैनल की सबसक्राइब किया और रूटीन वीडियो तकने हो उन्होंने बहुत बहुत शुक्रिया। हूँ चलने जी कसगुम्मे ने खूबसूरत जे नज़ारे तुसां वीडियो शेयर करने। सब तो पहला तको है जरा व्यू पॉइंट है, माशाअल्लाह बहुत ही खूबसूरत जहा व्यू पॉइंट है जी। इधर तकने हो पे कितना खूबसूरत एरिया है, तकने पे जी है कोई आबादी है। इधर इस ग्रां की आने जी बलवारा ये जातला ने एरिया में आना है। मुकम्मल दो बलवारे नहीं क्या बलवारा तुसें नज़र आना पाया है तो एक है इस एरिए बलवारा और यह रोड है जी जी जानी है अगे कसगुम्मे ने एरिए तो इधरों असी आए हाँ। यह नीचे जो एरिया जी है मुकम्मल है तुसें सारा एरिया कलरी ना नज़र आना पाया और अगे जब्बी है। तो चलने अपना सफ़र शुरू करने तो वीडियो मेरी नाज रहे जज़ाकल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह जी मोटरसाइकिल स्टार्ट कर लिया तो अपना सफ़र शुरू कर रहे हैं। कसगुम्मे ने एरिए जा रहे हैं तकने पे जी कितना सरसब्ज़ एरिया माशाअल्लाह बहुत ही खूबसूरत जहा एरिया जरा नज़र भी आना पाया और रोड नहीं दोनों तरफ से दरख्त दिसने पे खूबसूरत जे और माशाअल्लाह खूबसूरत सीन है। इधर तक मुकम्मल जंगल है जी। इस टाइम सिर्फ जंगल जोड़ा वो कुछ एरिया रह गया, एक ना जो कसगुम्मा है तो एक दो और एरिए ने, अदरवाइज़ तो बाकी सारा सफाई हो गई है। आवाम दरख्त कट छोड़े न, लाना को नहीं गवारा करनी कट्टी आवनी है। तो इधर तकने पे जी बोर्ड लगे है शहीद ना क्लास नायक ना, माशाअल्लाह खूबसूरत जहा एरिया आ गया जी। वेलकम टू कसगुम्मा है तकने पे जी। अल्हम्दुलिल्लाह कसगुम्मा ने ग्रावां नाल बाकायदा आगाज़ हो चुका है। ये जरा एरिया है ये है जी खला बट और बहुत ही खूबसूरत जी लोकेशन है मौजूद है ग्रां है। अगे एक व्यू पॉइंट आएगा उसने वीडियो सारा शेयर करने इस जगह तक खलो के जिस टाइम वीडियो बनाओ तो पूरा कसगुम्मा जितने ग्रां नज़र आने। इधर गवर्नमेंट गर्ल्स स्कूल ना बोर्ड लगे है तो जी माशाअल्लाह कितनी खूबसूरत जी कोठी है रास्ते विच। तो जिसने मैं व्यू पॉइंट की गल करना सा वो आ गया जी अगे इंशाअल्लाह तुसां उसने वीडियो बनाने हैं शेयर करने हैं। ये नीचे तको जी ओए होए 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 सारा कसगुम्मा नज़र आना जी, क्योंकि कसगुम्मे ने अंदर बेशुमार छोटे छोटे ग्रां मोड़े न। इस वजह तो
सारा एरिया इस जगह तो नज़र आना। तकने पे जी क्या बात है जी, होए बहुत ही खूबसूरत जी लोकेशन है जी, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। इधर तक को सामना पहाड़ भी तो सही दिसने पे, और है सारा एरिया जी जितना ऐसे एरिया शुरू होना ये सारा अगे तक ये सारा एरिया कस घूमे नहीं है। तो अज साना सफ़र भी इस तरफ ही है। पहला इधर जाएंगे जी वो पुल तय रोड बननी सी भी उसने वाले ना कुछ अपडेट सानू शेयर करसा, उस बाद इंशाल्लाह सही जूम करके दसने जी ये असा इस एरिए इन्ना ग्रावां गुजरने अगे जाएंगे। आज सारी डिटेल तो सारा वीडियो इंशाल्लाह शेयर भी करता, वीडियो में ला रहना। अल्हम्दुलिल्लाह जी इस टाइम जिस एरिए च मौजूद हाँ इस जगह का नाम फ्याड़ी है, ये भी कस गुम्मे च मौजूद है। और तकने पे जी मेरी बाएं तरफ कुछ बाज़ार है छोटा जहा, कुछ दुकाना, क्योंकि इतना बड़ा बाज़ार तो नहीं है, ग्रां टाइप एरिया है, तो हल्का फुल्का बाज़ार होना है, सब्ज़ी फ्रूट दियां दुकाना न अदरवाइज। तो इधर तक जी सरिये नी दुकान भी मौजूद है तकने पे। और सब तो पहला उस एरिए चलने जिथे पुल वगैरह बन गया सी, तो जानी है पे जी रोड तकने अगे चल के रोड ना काम शुरू होया है कि या फिर अजे तक पेंडिंग ही है। पर इस एरिए में कोई नहीं नज़र आना पाया, कोई असफाल्ट वगैरह हुई ना ही कोई इंप्रूवमेंट हुई, रोड नहीं नज़र आनी है कोई। बाकी मेरा ख्याल ही है कोई नहीं, कम पेंडिंग ही पई है। गवर्नमेंट ने कम मन जी इस तरह ही ठेके होने, इस तरह ही सारे सिस्टम हैं। बहरहाल इलैक्शन भी होने वाले आज़ाद कश्मीर हूँ, अगर ये चीज़ा ना इन्हों पर कम ना होया तो फिर बाद ही तो बड़ा मुश्किल हो जाएगा। मैं तकने हो जी रोड नहीं दोनों तरफ रुकावट बनाई ने, रुकावट बना के छोड़ दी ने, इधर भी बनी हैं क्योंकि काफ़ी आवाम आनी है स्पीड स्पीड ब्रेकर बनाए ने इसकी गड्डियाँ वगैरह की रोकने वास्ते और किसी बड़े सानिया तो बचने वास्ते। इधर भी तकने पे, दूसरी तरफ तकने पे, सामने पुल भी नज़र आना पाया। जूम करने जी ऐसा बना पुल है जरा बनया सी। बहरहाल इत्थे इस एरिए रोड जी है वो तो बिल्कुल उस तरह पई है, कोई रोड तक कम नहीं होया। मजीद जी चलने हम दूसरी एरिए दूसरी तरफ अपना सफ़र भी काकरा टाउन की तरफ शुरू करने हैं, तो कुछ उस एरिए ने सारा रोड क्लिप भी अल्हम्दुलिल्लाह जी तकने पे एक और इस एरिए भी पुल बनया सी, रोड ना कम पेंडिंग सी। ये जड़ा एरिया है जी ये थाथी ग्रां है, थाथी ना एरिया है, इधर कस है जड़ा आना पे, इधर तुम नज़र आना पे पानी आना इस एरिए च। बहरहाल पुल तो अल्हम्दुलिल्लाह कंप्लीट हो गए हैं, और इस एरिए की जी रोड है वो भी अजे तक पेंडिंग पई है। अगे भी काफ़ी प्रोजेक्ट हैं जे उस वेले रुके जिस टाइम मैं महीना पहला वीडियो बनाई सी। इधर तक जी बस आ रही है, बहुत ही खूबसूरत जी बस है, जातला जा रही है कसगुमा तो जातला। काफ़ी प्रोजेक्ट हैं जी अगे भी जेडे पेंडिंग पे सी, देखने उन्होंने क्या सूरत हाल है, कोई शुरू होया है या नहीं होया, ये तो वीडियो अगे चल के पता लगेगा। इधर बाज़ार आ गया जी है तकने पे, छोटा जहा बाज़ार है माशाअल्लाह। ये छोटा जहा नहीं जी, ये तो काफ़ी तगड़ा बाज़ार है तकने भाई माशाअल्लाह। और ये थाथी कसगुमा एरिया है जी, ये जरा बाज़ार है थाथी भी ही आना है, जिस विच इस टाइम अल्हम्दुलिल्लाह में गुजरने गए हैं तकने पे माशाअल्लाह। हर तरह नहीं दुकाना मौजूद हैं और कोठियाँ नहीं तो क्या बात है जी। इस एरिए बड़ी बड़ी तगड़ी कोठी है जी, और अगे आवेगी तो तकोगे है तो कोई जी पेट्रोल पंप भी है अल्हम्दुलिल्लाह जी। तकने पे सामने तको जी कोठी, ओए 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 तको कितनी बड़ी और कितनी खूबसूरत कोठी है माशाअल्लाह माशाअल्लाह। जैसा कि मैं तुसें पहला दसिया सी कि ये कोठियाँ ने और खूबसूरत लोकेशन इस एरिए च बस है,
सब कुछ इस एरिया संगी तकने च लभेगा। तो कोई जी प्लाजा बनना के है तकने पे जी रोड नहीं सूरत हाल है। और सामने पहाड़ तको जी माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत जी एरिया जी है। कोठी तको जी ओए कितनी प्यारी कोठी है जी। इधर सामने तुम कोठियाँ नज़र आवनियां दियां तकने पे है कोई एक और ग्रां आ गया तको जी। सामने मस्जिद ना गुम्मद भी नज़र आना पे माशाल्लाह। एक छोटा जहा बाजार है जी। इधर दुकाना से नज़र आवनियां दियां है तको जी। इधर जी समानी IS निकल के गई है जड़ियाँ गड्डियाँ समानी तो आवनियां ना शार्ट रास्ता है उन्होंने नहीं सी जी। बाकी तकने पे जी सूरत हाल बहुत ही खूबसूरत जा एरिया माशाल्लाह है तको जी। थलियों पानी जाना पिया और बड़े बड़े पत्थर पे थले कसा विच और बहुत ही खूबसूरत जी लोकेशन है जी। और है तकने पे बहुत बड़ा सा हट बनाया है नज़र आना सी वीडियो तुम छोटा जहा देखना होगा पर बहुत बड़ा हट है इधर है तको जी। क्या बात है जी बड़ा खूबसूरत मैरिज हाल बने हैं जी। अगैन एक खूबसूरत जी लोकेशन आ रही है सामने तको तुम पीछे पहाड़ और ए पुल गुजरना पिया और इस पुल नहीं दो तरफ नहीं तो हमें वीडियो बना के शेयर करने इधर तको जी माशाल्लाह। नीचे तक पे मुकम्मल कस गुजरना पिया है मुकम्मल पानी है और ऊपर पहाड़ों पर घर दिसने आने पे तको जी ऊपर कार बने तको जी कुत्थे कुत्थे आवाम कार बनाए। इस साइड का भी नीचे पानी है पानी गुजरना पिया तकने पे सारा इधर ऊपर भी पहाड़ा दसा कि मुकम्मल कार नज़र आवन अगे। अल्हम्दुलिल्लाह जी ए एरिया इत्थे भी पुल बने हैं और तकने पे रोड ना काम इत्थे भी पेंडिंग पे है। और ये जरा एरिया जी पोठा भी जाना कसगुमा पोठा इधर तुसांगी छोटा जहा बाजार भी दिसना पे कोई दुकाना तकने पे अल्हम्दुलिल्लाह इस एरिए भी अजे काम पेंडिंग ही पे है। इधर तकने पे अगे तक मुकम्मल पेंडिंग है सारा और वो अगे रोड बनी दिसनी है भाई तकरीबन 200-300 मीटर जड़ा एरिया ये ऑफ रोड ही है सोलिंग हुई है पत्थर तो इसने ऊपर खाका सटे जाने बाहर अगे तक अल्हम्दुलिल्लाह नई रोड बनी है इधर तकने पे जी। और ये रोड किस तक बनी है ये भी अगे चल के पता लग जाएगा अगे चलने मजीद। ये पोठा एरिया जी सारा जिस एरिया में गुजरना गया इधर भी खूबसूरत जी कोठी दिसनी है भाई माशाल्लाह। सामने ऊपर तको जी व्यू पॉइंट होए ऊपर पहाड़ी तको कितनी खूबसूरत जी पहाड़ी है अल्हम्दुलिल्लाह जी। एक और खूबसूरत जे ग्रां दाखिल असी होए हैं तकने पे इत्थे तक पक्की रोड सी अगे फिर सोलिंग सही नज़र आवनी है भी ये जरा एरिया जी धमावे भी आवना है कसगुमा धमावा है और इधर सही मुकम्मल पत्थरानी सोलिंग हुई है गहन नज़र आनी है पे। बहरहाल महसूस इस तरह हो रहा है कि बिल्कुल जिस तरह मैं अज तो कोई महीना सवा पहला वीडियो बनाई सी उस तरह काम पे कोई रोड ना काम नहीं बिल्कुल भी शुरू होया किसी पासा भी। अच्छा मैं उम्मीद सी मैं कि शायद इलैक्शन वगैरह भी आने वाले पे तो मे भी काम शुरू हो गया होता मेराती कसगुमेन एरिए में। बहरहाल उस तरह ही नज़र आना पाया अगे चल के तकने मजीद जी क्या कोई सूरत हाल है। इधर रीड फाउंडेशन स्कूल धमावा से नज़र आना पाया। इधर मेरी बाएं तरफ छोटा जहा बाज़ार है जी माशाल्लाह।
हर गाँव में जी बाज़ार बने हैं छोटे छोटे और ज़रूरत ज़िंदगी दियाँ तकरीबन सारियाँ चीज़ां मिल जानियाँ। इधर तो कुछ धमावे ना कब्रस्तान है और इधर जनाज़ागाह सही नज़र आनी पे है रोड तक नहीं भाई जी। यही रास्ता क्या हूँ जासी काकड़ा टाउन की तरफ जिस रास्ते तक मैं अपना सफ़र तय करना गए हैं। बहरहाल जी मुँह जंपन पत्थर ये तो मैं याद आ गया जी जिस तरह ढल के जाओ ना रठवा रियामपुल तू डैम ने एरिए तो ऐसा तरह पत्थर इधर तकने पे जी रोड नहीं दाएं तरफ गंदम जरिए है कप के सटी है आवाम तो दसना ना मकसद ये है कि इधर तक कतराई ना काम को नहीं शुरू होया है। तकने पे रोड नहीं नाल जंगले ने बिल्कुल सामने मुकम्मल जमीन विच कपी पई है गड्डियां पाइयां और कुछ थनल कपी नज़र आनियां पे कुछ ट्रैक्टर की मदद नाल कपी ने अगे तक मुकम्मल कणक दिसनियां पे पई तो और सारी कतराई तो बगैर ही है। और तको जी रोड नहीं गहन सूरत हाल आवाम वासी बड़ा मुश्किल है जी इस एरिए में आवाम की अगर जाना पाए जाए मीर पर या फिर काकड़ा टाउन की तरफ इस रास्ते तो मेरा ख्याल है अगर वैसे आधा घंटा लगना तो इस तरह तो 1 घंटा पूरा लगना उसकी। और अगर तुम मोटरसाइकिल या गड्डी तेज चला सो तो साने गुर्दे की जी पत्थरी है वो निकल जासी ये गल पक्की है इतने जंप है। बहरहाल जी अल्लाह करे मेरी दुआ है कि जल्द तो जल्द रोडां बनन जड़ियाँ रोडां शुरू करके छोड़ियाँ ने वक्ती तौर पर उसकी क्या वजह है अल्लाह ही बेहतर जानना या हुकूमत जाननी है या ठेकेदार बेहतर जानने जिन्हें ठेके लाए पर हले बन जान आवाम नहीं सहूलत हो जाएगी तो रास्ते सही होने चाहिए जिस एरिए भी जाओ। क्या बात है जिधर तक वो ट्रैक्टर खलते हैं और बाएं तरफ पानी गुजरना पिया बहुत माड़े हालात न होए तकड़े पे जिधर भी जमीन ऊपर अगे भी नज़र आना पे जी चढ़ाई चढ़नी है जी उतू पै दिसना पे रोड सही नज़र आनी है भी अल्लाह करे जी इतना तक रोड अगू सही हुआ है। और काफ़ी ट्रैफिक भी इस रोड पर चलनी है काफ़ी गड्डियाँ में तकना पे गुजरनियाँ आवनियाँ जानियाँ क्योंकि एरिया बहुत बड़ा है। इधर एक छोटी जी की दरबार है ओए होए बहुत बड़ा जंप सी खबर आ जी तकने पे माशाअल्लाह एक चढ़ाई चढ़ना पे जो पहाड़ तो सही दसिया सी वीडियो कि यह पहाड़ असा चढ़ना ये चढ़ाई शुरू हो गई है उन्हें मुकम्मल उपर तक चढ़ाई हो सी जी असा चढ़ के ऊपर जाना पर जैसे असा ऊपर जाना है तो नीचे ने जो नज़ारे न वो नज़र आएंगे अगे चल के इंशाल्लाह वीडियो साथ शेयर भी करांगे कि कितना खूबसूरत व्यू पॉइंट है एक ऊपर पहाड़ ने ऊपर जा गया। रोड भी खराब ही है टुटी हुई है तकने पे पर हले मुकम्मल जंगल विच गुजरनी है मुकम्मल जंगल है दोनों तरफ रोड नहीं। सूरज का नज़ारा जी जिसने मैं तुसा गल की सी व्यू पॉइंट है पहाड़ ने ऊपर और नीचे इधरों भी तुसें पूरा कस गुम्मा तकरीबन नज़र आना पाया है कार तुसें दिसने भाई सारा कस गुम्मा है और उस तो पीछे पहाड़ है तकने पे अगर जूम करिए तो तकने पे जी कितने पहाड़ हैं पीछे माशाल्लाह माशाल्लाह और बहुत बड़े बड़े पहाड़ हैं। ये जितने पहाड़ी सिलसिला जी ये पीछे समाणी है समाणी ना एरिया है जरा तुसें नज़र आना गे ने पहाड़। बहरहाल जी असी इस टाइम पहाड़ ने उपर मौजूद हाँ और इतों चढ़ के आए हैं नीचे तो मज़ीद चलने हैं जी फिर अगैन ऊपर सफ़र अपना करने हैं शुरू तो वीडियो में ना रहे अगर अज तक चैनल की सब्सक्राइब नहीं किया तो लाजमी सब्सक्राइब कर चुके। अल्हम्दुलिल्लाह जी ऊपर तकने पे आबादी आ गई है जी और महल्ला तकने पे बड़ी कोठी है इधर भी कोठी देखो माशाल्लाह सामने भी देखो जी
रोड नहीं। इस तरफ भी तको जी सब कोठियाँ और बहुत बढ़िया बढ़िया कोठियाँ तकने भाई। और जी महला सादकाबाद है, जिस महल्ले च अस गुजरने गए हैं। इधर तकने पे वेलकम टू इधर माशाल्लाह बड़ी सोहनी जी मस्जिद बनी है, बाएं तरफ से नज़र आनी है पे ये है बन्ना मुड़ांगे अगे काकड़ा टाउन आ जाएगा। और इधर भी रोड की हालात काफ़ी माड़े ही तकने किसी किसी जगह तो सही है तो किसी किसी जगह तो बिल्कुल डैमेज हुई है। बहरहाल यह जरा अगला एरिया जी मुकम्मल लैंड स्लाइडिंग वाला एरिया, और काफ़ी जगह तो बारिशों लैंड स्लाइडिंग होनी भी है। यह मुकम्मल अट बने नज़र आना पाया है, मुकम्मल अट बने है जी उपर तो मिट्टी है वो दरख्त के उपर नज़र आने पर बहुत घट रह गए। कुछ लैंड स्लाइडिंग ढह पे तो कुछ आवाम कप रहे, और अगे भी काफ़ी जगह तो लैंड स्लाइडिंग हुई दिसन भी लगी है। तुम वीडियो शेयर करने हैं जैसा कि मैं पहला दसना पे मुकम्मल एरिया लैंड स्लाइडिंग वाला है तकने पे है मुकम्मल उपरों है जी सारा कुछ है तो अल्लाह जान नट बने सी या दीवार सी है उपरों आई है मुकम्मल लैंड स्लाइडिंग हुई है तो रोड भी छके पे है सारा कुछ दिसना दसांगे। और यही सूरत हाल लगे इसी मुकम्मल एरिए इधर नज़र आना पाया जी। इधर नीचे ना एरिया भी खतरनाक है क्योंकि इधर भी नीचे नाला है पहाड़ है तकने पे तुम सामने एरिया भी बड़ा खतरनाक है। इतों भी काफ़ी लैंड स्लाइडिंग का खतरा है। इधर अगे हुई भी सही नज़र आनी है भी आ तको जी रोड तकने पे इतना नीचे अट बने सी वो सामने अट पे है थले पूरा थले ढह पाया है तो उन्हें सूरत हाल है। इधर पत्थर वगैरह रखे ने पर अगर कोई ओपरा बंदा आवे जड़ा इस एरिए तो अगा नहीं उस वास्ते मुश्किल हो जाएगी रात में टाइम स्पेशली। अल्हम्दुलिल्लाह जी काकड़ा टाउन पहुँच आया और अगे काकड़ा टाउन बाज़ार है तकने पे जी माशाल्लाह गड्डियाँ ट्रैफिक सही नज़र आनी है भाई। अगे चौक है जी काकड़ा टाउन बाज़ार नहीं और है कुछ सूरत हादसा कुछ नहीं है भाई अल्हम्दुलिल्लाह। आ गया जी काकड़ा टाउन बाज़ार ना एरिया। इधर भी सही दिसना पाया सारा काकड़ा टाउन बाज़ार है और इस तरफ भी उम्मीद करना जी आज जी मैं वीडियो थाने बना के शेयर की है जड़े मैं कसगुमा तो लैके काकड़ा टाउन ने एरिए ना सही विजिट करवाया। और इस अलावा जो मुख्तलिफ प्रोजेक्ट शुरू होए गवर्नमेंट की तरफों उन्होंने हवाले भी अपडेट शेयर की है रोड के हवाले नाल। और ये वीडियो बनाने ने एक दफ़ा फिर दसा दसांगी कि फरमाइश की सी जी राजा मंदसर साहब उन्हें कहा कि इस एरिए ने वीडियो बना के अपने चैनल पर अपलोड करो। तो उम्मीद करना आई मेरी वीडियो पसंद आई है। अगर वीडियो पसंद आई है तो मेरी वीडियो की लाजमी लाइक करिए शेयर करो अपने भैन भरावां अज अपने दोस्तों से। अगर अज तक चैनल की सबसक्राइब नहीं किया तो लाजमी सबसक्राइब कर छड़े तो नाल जो बेल नोटिफिकेशन है वह भी प्रेस कर छड़िया करो। तो जिन्होंने भैन भरावां ऑलरेडी मेरे चैनल की सबसक्राइब किया रूटीन वीडियो तकने हो अपना कीमती टाइम कट के वीडियो तकने उन्होंने बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत जल्द नई वीडियो फिर हाजिर हो तब तक इजाज़त दो। अपनी दुआएं याद रखिए। अल्लाह सोने वाला।